जलेबी खाना किसे पसंद नहीं होता, मुझे भी और आपको भी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जलेबी के क्या हेल्थ बेनिफिट्स हैं, हमारी हेल्थ पर जलेबी खाने से क्या फ़ायदा होता है? तो आइए जानिए, इसी चीज़ को जानते हैं कि जलेबी खाने से हमें होता क्या है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तब तक एंजॉय कीजिए जलेबी का।